सही सही हाँ इधर तो कौन ये भी बोल रहा है मेरे साथ मुस्तफा नहीं कर रहा बड़ी हमारे क्या कर रहा ये जो इसके तो शायद है वीडियो बनवा रहा है काम इसका सुपर दे दो भाई और कुछ भाई साहब हाँ बता जी और कुछ मुझसे बोलो हाँ ठीक है नहीं ठीक है नहीं बोलते भाई अगर पानी की जरूरत है तो बोलो शुरू करें यानी क्या हिसाब भी लगी हुई है भाई भैया प्ले क्यों अभी था किधर नहीं अभी था किधर थोड़ी देर पहले काफी टाइम चल रहा है किधर अंदर मोबाइल चला रहे थे थका है तो भी बाहर आया देख भैया इधर बन भैया देखना देखते हैं बाकी देख किधर पैसा नहीं देगा कैसे देगा पैसा मिलेगा पैसा टेंशन मत ले तनख्वाह मिलेगी तेरे में तनख्वाह ही चाहिए मतलब
भैया देखिए मक्की देख के सही दोनों भी नए हैं दोनों भी नए कितना बंगाली दोनों भी नए हैं दोनों भी नए